बारिश में भीगी सड़क के किनारे एक सब्ज तोता अपने नन्हे बच्चे को सीने से लगाए बैठा था। बच्चे की आंखों में भूख और खौफ था। तोता आहिस्ता बोला, घबरा मत, अबू है ना। वो उड़ा, दाना ढूंढा, मगर कुछ न मिला। लौटा तो बच्चा कमजोर आवाज में रो रहा था। तोता उसे गले लगाकर खुद भी रोने लगा। बच्चे ने मासूमियत से पूछा, अब्बू, लोग हमें क्यों नहीं देखते? तोता की आंखों से आंसू बहने लगे। बोला, शायद इसलिए कि उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।